हेलो मेरे प्यारे अजीत जी, आपके लिए एक बहुत प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। खास आपके लिए शायरी को हम लिखे हैं जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। अजीत जी, छोटा सा एक पल जिंदगी का हिस्सा बन जाता है, न जाने कब कौन राहों का हिस्सा बन जाता है। कुछ लोग जिंदगी में मिलते हैं ऐसे अजीत जी, जिनके साथ कभी न टूटने वाला वो रिश्ता बन जाता है। तुझे कितनी मोहब्बत है मालूम नहीं अजीत जी, कि तुझे कितनी मोहब्बत है मालूम नहीं। मुझे लोग आज भी तेरी कसम देकर मना लेते हैं।